अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं कुक विद नसरीन खालिद और आज हम अपने किचन में बनाएंगे बारबेक्यू पराठा रोल। इसके लिए हमें बोनलेस चिकन चाहिए, रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर, सॉल्ट, टिक्का मसाला, दही, ज़ीरा, अदरक लहसुन की पेस्ट, लेमन जूस, फूड कलर, अनियन रिंग्स, मैदा, मिल्क एंड ऑयल। हम पराठा रोल के लिए डो को बना लेंगे। हमारी डो रेडी हो गई। अब इसको हम हाफ एन आवर के लिए छोड़ देंगे। चिकन को मैरिनेट कर लेंगे। योगर्ट, धनिया पाउडर, टिक्का मसाला, रेड चिली पाउडर, ज़ीरा पाउडर, लेमन जूस, जिंजर गार्लिक पेस्ट, फूड कलर, पराठा रोल के लिए हम सॉस रेडी कर लेंगे। इसके लिए हमें योगर्ट, मायोनेज़, सॉल्ट, ब्लैक पेपर, ज़ीरा पाउडर और एक गार्लिक क्लोव चाहिए होगी। रोल के लिए अब हम पराठे रेडी कर लेंगे।
करती हूँ हमारे टेस्टी से पराठा रोल तैयार हो गए हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा एंड ऑल्सो सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।